17, the balance in the yes, फिर से 31st March की capital है. It means कि once again the given capitals are closing capitals, right? So I will firstly be calculating opening capital. जैसे ही डेट मैं पढ़ती हूँ और मेरे माइंड में आ जाता है, he is talking about at the end, right? 31st March में साल बीता तो capital ही आई. जब अगर interest in capital का omission होगा और मैंने थोड़ा सा solution की तरफ ध्यान दे भी दिया है, it is again going to be of interest in capital. So that's why I am at the first instance going to calculate opening capital, right? So this is a working note, calculation of opening capital. How I came to know that it is closing capital, because he's talking about as at 31st March. और 31st March को जो भी capital, जो भी figure होती है, वो closing balance रहता है. So how many partners I have in the equation? I have Asha, Nisha and Disha. Asha, Nisha and Disha. लिखिए तीनों के नाम. This is Asha. This is Nisha. And this is Disha. So their closing capitals have been given in the first line of the question. क्या करेंगे? Profit minus कर देंगे. Drawings add कर देंगे. Additional capital अगर given होगी तो वो भी minus कर देंगे. After making adjustment for profits and drawings, 150, 120, 90, 1,50,000, 1,20,000, and 90,000. गलती क्या हुई? हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं चार्ज किया, हम लोगों ने इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग नहीं चार्ज किया. तो दोनों चीजों की ओमिशन है, दैट वी विल कंसीडर लेटर. ही सेज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 10% के हिसाब से था, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग भी 10% के हिसाब से चार्ज करना था. तीनों की ड्रॉइंग्स दे रखी हैं, तो ड्रॉइंग्स पहले डिडक्ट हुई होती हैं, अब ऐड कर दो. दैट इज 50,000, 60,000 and 30,000. आफ्टर एडिंग अप द ड्रॉइंग्स, इट इज विद मी 2,00,000. हियर इट कम्स 180. And here it is 1,20,000, right? So what I am going to deduct profit? He says profit 8 lakh tha, 2 by 5 or 1 by 5. 40,000 iska raha hoga, 40,000 iska raha hoga, or 20,000 iska profit raha hoga. So after the deduction of this profit, I have the opening capital with me and matching with the book also. 160. This is 140, and this is 1 lakh. अब आ गई आपके पास ये ओपनिंग कैपिटल. यहीं पे हम मौका नहीं छोड़ेंगे, साथ में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाल दें. बिकॉज ही सेड इन द क्वेश्चन दैट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हैज बीन ओमिटेड एंड दैट परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वाज 10% गिवन इन द क्वेश्चन. सो वी हैव टू गिव इंटरेस्ट टू आशा 16,000, वी आर सपोज टू गिव इंटरेस्ट टू निशा 14, एंड हियर टू दिशा वी विल गिव 10,000. फॉर दिस ओनली, for these three figures, I just followed this path. Why? Because I can't calculate. आंखें बंद करके अगर 1.5 lakh का 10% calculate करोगे, वहीं पे question गलत है, examiner ने आगे देखना ही. Right? So you have to read the statement very carefully. Is the capital given in the question opening or closing? Had it been opening, तो आप सीधा उसी capital के ऊपर. We might be writing इसी question को change कर दे, on 1st April लिख दे. ठीक है, on instead of writing 31st March, he may write the date that is 1st April. So in that case, that will be your opening capital. फिर आप opening पे सीधा interest on capital लगाओगे. Similarly, I am going to calculate interest on drawing यहीं पे. Interest on drawing जब मैंने calculate किया, तो that comes to me 50,000 का 10%, 5,000, then 6,000 and then 3,000. So these were the two omissions that I will be considering now. फिर से मैं यही सुजेस्ट करती हूँ बेटे, एक ही मेथड आपने माइंड में रखना है. बुक हर बार सॉल्यूशन का मेथड चेंज करती है, वी विल नॉट डू लाइक दैट वे. इफ यू विल बी फॉलोइंग योर बुक, यू विल गेट कंफ्यूज कि हर बार अलग मेथड क्यों. सो अगेन, जो 1 lakh का प्रॉफिट डिवाइड हो चुका है, उस 1 lakh के प्रॉफिट को मैं वापस लूंगी और नया प्रॉफिट मैं खुद कैलकुलेट करूंगी आफ्टर दीज टू थिंग्स. वन इज इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, आई विल बी एडजस्टिंग, एंड सेकेंडली आई विल बी एडजस्टिंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. So I will be calculating a new proportion of my profit, and that I will be crediting to their capital. पुराने वाला गलत profit था, वापस ले लीजिए. नए वाला profit खुद calculate करिए, plus minus का केला सारा. नया profit कितना होगा? 1 lakh. 1 lakh में से ये interest and capital नहीं दिया. 16 + 14, 30, 30 और 10, 40. 40,000 minus होगा. So profit बचेगा 60,000.
इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग फर्म की इनकम होती है 11 और 3 14, ठीक है। इट मीन्स कि आपका प्रॉफिट मेरे हिसाब से 74,000 होना चाहिए। वो फिर से इसे लॉस में कन्वर्ट करे चाह रहा है। आई विल नॉट डू लाइक दिस, सो दिस आई विल कंप्लीट बाय टुमारो। एंड सीबीएसई का 2020 इसी साल का कंपार्टमेंट का पेपर में आया हुआ, सो दिस वी विल कंटिन्यू बाय टुमारो। हर्रीली आई विल नॉट फिनिश इट। आज के लेक्चर में किसी को और कोई डाउट है, यू कैन आस्क एनी डाउट टू एनीवन, यू मे आस्क। किसी को कुछ पूछना है, एनी डाउट टू एनीवन, यू मे आस्क। बाकी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मैंने बता दिया, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग मैंने बता दिया, रेस्ट ऑफ द थिंग्स वी विल फिनिश टुमारो एंड वी विल सी व्हाट एडजस्टमेंट एंट्री दे हैव पास्ड।